हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त डॉक्टर सलमान और आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल केबीएन हॉस्पिटल पर। और आज हम बात करने वाले हैं काली खांसी के बारे में, जिसको वोपिंग कफ भी कहते हैं, शहीका भी कहते हैं। ये आमतौर पर छोटे बच्चों में होता है क्योंकि इस बीमारी में डीप इंस्पिरेशन के दौरान जो है वूप आती है। वूप यानी सीटी बजती है एक तरह की। जब सीटी बजती है इसको ही वूपिंग कफ कहा जाता है, इसीलिए इसको काली खांसी प्रोड्यूसर्स भी कहते हैं। इसमें आमतौर पर 5 साल तक के बच्चे मुतासिर होते हैं, यानी 5 साल तक के बच्चों को होता है ये। और इसमें इसकी जो है मर्ज़ की खसूसियत जो है, इसमें शदीद किस्म की खांसी होती है, तो इसकी ये खसूसियत होती है। आइए हम बात करते हैं इसके कारण के बारे में। इस बीमारी का जो असली कारण है वो होता है बॉर्डेटेला परट्यूसिस बैक्टीरिया, जो ड्रॉपलेट इनहेलेशन या रेस्पिरेटरी सेक्रेशन के से जो कंटामिनेटेड चीज़ें होती हैं उससे ये फैल सकता है। इसके बाद हम बात करते हैं इसके लक्षण के बारे में। इसमें होता क्या है, सिम्टम्स क्या होते हैं। इसके जब ये इन्फेक्शन होता है इसके शुरुआती हफ्तों में 10 या 5 या 6 दिन के बाद या 1 हफ्ते के बाद हल्का नज़ला होता है, यानी नज़ले से शुरू होता है। नज़ला, बहुत मामूली सा बुखार रहता है, आंखें लाल हो जाती हैं, कभी शदीद किस्म की जो है खांसी होती है। खांसी इतनी शदीद होती है कि खांसने वाला जो बच्चा होता है उसका चेहरा बिल्कुल सुर्ख हो जाता है, उसकी नसें यहाँ की फूलने लगती हैं। इतनी शदीद किस्म जो है 10 से 30 बार भी हो सकती है और हर आधा घंटे के बाद खांसी आने लगती है। कभी कभी बच्चों को जो है सांस भी नहीं आता है, इस कदर शदीद ये खांसी हो जाती है कि सांस आना भी मुश्किल हो जाता है। और खांसी के साथ साथ कभी कभी उल्टी भी हो जाती है। खांसी के साथ उल्टी आ जाती है, या खांसी के साथ बलगम भी आ सकता है। स्टिकी स्पुटम कहते हैं इसको, मतलब हल्का पतला जो है बलगम भी आ सकता है। और बस यही, अगर आपके बच्चे को इस तरह के लक्षण दिखाई देते हैं, लगातार उसको खांसी रह रही है, खांसते खांसते उसका चेहरा सुर्ख हो जा रहा है, तो फिर आप नज़दीकी डॉक्टर से परामर्श करें, कंसल्ट करें। घर पे ऐसी दवाई उठा के ना दे दें, कोई भी कफ सिरप मेडिकल से ला के ना दे दें, क्योंकि इसके कॉम्प्लिकेशंस भी होते हैं, यानी कठिनाइयाँ भी हो सकती हैं। कॉम्प्लिकेशन में निमोनिया हो सकता है बच्चे को उसकी रेक्टम प्रोलैप्स हो सकती है, एम्फाइसीमा हो सकता है, या शदीद किस्म का निमोनिया बहुत ज़्यादा बढ़ सकता है, नेज़ल ब्लॉकेज भी हो जाती है। आपको वीडियो कैसी लगी? आई होप पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो लाइक कर दीजिएगा, कमेंट भी करिएगा और शेयर भी कीजिएगा, और बेल आइकन बटन दबा दीजिएगा, जिससे आप मेरी वीडियो कोई भी मिस ना करें।